जो नज़म मैं आपके सामने पेश करने वाला हूँ वो एक बेटी की जज्बात है अपने बाप के लिए। नन्ही सी आंखें और मुड़ी हुई उंगलियाँ थी, ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। नन्ही सी आंखें और मुड़ी हुई उंगलियाँ थी, ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। नंगे से शरीर पे नया कपड़ा पहनाता था, ईद बीद की समझ न थी पर फिर भी मेरे साथ मनाता था। घर में खाने के बंदे थे पर एफडी में पैसा जोड़ रहा था और उसके खुद के सपने अधूरे थे पर मेरे लिए बुन रहा था। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। वक्त का था साल भरा पर तब भी सब अनजान था, मैं फिर भी उसकी जान था। बिस्तर को गीला करना हो या फिर रातों को रोना, एक बाप ही था जिससे छीना में उसका सोना था। सुबह फजर तक गोदों में खिलाता, झूलों में हिलाता, फिर दिन में कमाता, शाम में चला आता, कभी खुद से परेशान, कभी दुनिया का सताया था। एक बाप ही था जिसने मुझे रोते हुए हंसाया था। अल्फाजों से तो गूंगा था मैं, पर वो मेरी इशारे समझ रहा था। मैं खुद इस बात से हैरान हूँ आज कि कल वो मुझे किस तरह पढ़ रहा था। अब्बा तो छोड़ो, अभी आ भी निकलाना था, पर वो मेरी हर फरमाइशों को पूरा कर रहा था और मैं भी उसका लाड पैर में अब ढलने लगा था। घर से वो निकल ना जाए अब उसके कदमों पे नज़र रखने लगा था और मुद्दे तो हजार थे बाजार में उसके पास, पर कब ढल जाएगा सूरज उसको इसका इंतजार था। और मैं भी दरवाज़ों की चौखट को ताकता रहता था, जब होती थी दस्तक तो वॉकर से झांकता रहता था, देख के उसके शकल में दूर से चिल्लाता था। जो भी इशारे मुझे आते थे उससे उसे अपने करीब बुलाता था और वो भी सब छोड़ छाड़ के मुझे सीने से लगाता था। कभी हवा में उछलता था, कभी करतब दिखाता था। मेरी एक मुस्कान के लिए कभी हाथी कभी घोड़ा बन जाता था और सो सकूँ रात भर सुकून के साथ, इसीलिए पूरी रात एक करबत में गुजरता था। इसीलिए पूरी रात एक करबत में गुजरता था। पर वो बचपन शायद अब सो चुका था और मैं जवानी की दहलीज में कदम रखने लगा था। उसकी कुर्बानी को उसका फ़र्ज समझने लगा था, चाहे वो खुद बिना पंखे के सोना हो या फिर मुझे हवा में सुलाना, चाहे वो ईद का खुद पुराना कपड़ा पहनना हो या फिर मुझे नया पहनाना, या तपते हुए बुखार में वो ठंडे पाथे पे रखी हुई पट्टियाँ हो या मेरी हर जिद के आगे झुक जाना। वो बचपन था, वो गुजर गया, वो रिश्ता था, वो सुकुड़ गया और मैं इस कुर्बानी की बोझ को सह नहीं पाया, इसीलिए वो शहर में कहीं दूर छोड़ाया। नया शहर था, नया शहर की हवा मुझ पे चढ़ने लगी थी। अपने बाप की हर नसीहत मुझे बचपने लगने लगी थी। काम जो मिल गया था, पैसा जो आने लगा था, क्या ज़रूरत है बाप को, ये सोच मुझ में पलने लगी थी। और उधर मेरे बाप बेचैन था मेरी याद में कि कुछ रोज़ तो घर आ जा बेटा, बस यही था उसकी फरियाद में। और मैं उसे हिसाब लेने लगा था जो दुनिया का कर्जदार बन चुका था। क्या ज़रूरत है तुम्हें अब इतने पैसे की, अभी ये सवाल करने लगा था। अब घड़ी का कांटा फिर पलट चुका था। कल तक मैं किसी का बेटा था, आज किसी का बाप बन चुका था और हसरतों के स्वेटर मैं भी बुनने लगा था। कल क्या करेगा मेरा बेटा, मैं भी ये सोचने लगा था। अब दुनिया में ना उसे कोई आगे था, ना कोई अपना था, सब पराया था, बस वही एक सपना था। तब मुझे एक जज्बात उमड़ने लगा था, जिस जज्बात से मैं हमेशा अनजान था कि कल क्या गुजरी होगी मेरे बाप पे। अब मुझे ये समझ आने लगा था, बिलोज मोहब्बत की मुराद होती है बाप। जो लफ्ज़ों में ना बुना जाए और कलमों में ना लिखा जाए वो होता है बाप। जो रोते हुए को हंसा दे और खुद को माजूर बना के तुम्हें खड़ा कर दे वो होता है बाप। और एक मैसेज पूरी आवाम के लिए कि एक रोज़ तुम्हें एहसास जरूर होगा कि मसरूफ तुम थे, उमर दराज वो होगा। एक रोज़ तुम्हें एहसास जरूर होगा कि मसरूफ तुम थे, उमर दराज वो होगा। जिसकी उंगली का सहारा पकड़ के चला करते थे आज वही छड़ी का तलाबगार होगा। और जिसके सदके में जी रहे हो आज, कल वो ना रहे तो क्या होगा। पर अभी भी वक्त बचा है कुछ खास तुम्हारे पास, तब तक जब तक बाप का साया तुम्हारे साथ होगा। और जन्नत के तलबगार हो तो सीने से लगा लेना, क्योंकि वही कल जन्नत का सरदार होगा। सब गिले शिकवे मिटाकर चिपक जाना उसको, क्योंकि आज तो बाप है पर वो कल तुम्हारे साथ ना होगा, वो कल तुम्हारे साथ ना होगा। पर मैं इस नज़म का कोई नाम रख नहीं पाया, क्योंकि मैं बाप को एक लफ्ज़ों में बता नहीं पाया।